हेलो व्यूअर्स, मैंने एक सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के ऊपर। उसका एस्टिमेशन कॉस्टिंग, स्टेप बाय स्टेप एस्टिमेशन कॉस्टिंग का सीरीज अभी मैंने स्टार्ट करने वाला हूँ। तो देखिए, पहले उसका एक्सकवेशन से लेके आपका टोटल कंप्लीट तक स्टेप बाय स्टेप डिवाइड करके मैंने टोटली सारी चीज़ डिस्कस करके आप लोग का स्टेप बाय स्टेप मैंने बताएंगे। तो पहले मैंने एक 10 फीट बाय 10 फीट का एक रूम का टोटल एस्टिमेशन कॉस्टिंग हम धीरे धीरे आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो देखते रहिए वीडियो को एंड तक। तो आप ये सब सीरीज़ देखने से आपका धीरे धीरे समझ में आ जाएगा कौन सा स्टेप में आपका क्या क्या कॉस्ट आएगा और कैसे कैसे उसको डेवलप करके जाना है, कैसे कैसे उसका बनाना है, किसके बाद क्या आएगा, कौन सा स्टेप के बाद कौन सा स्टेप आएगा, कौन सा स्टेप में आपका क्या कॉस्ट आएगा, कितना आपका सैंड लगेगा, कितना आपका सीमेंट लगेगा, कितना स्टोन लगेगा, कितना सरिया आएगा, कौन सा डाया का आएगा, टोटल सारी चीज़ मैं क्लियर कर दूँगा। तो पहले हम फुटिंग का देखेंगे। फुटिंग से लेके आपका आरसीसी का टोटल जो काम है वो एक वीडियो में हम डाल देंगे। उसके बाद जो आपका ब्रिकवर्क का है, ब्रिकवर्क का एक वीडियो आएगा। उसमें कितना ईंटा आएगा, कितना ईंटा के साथ कितना बालू आएगा, कितना सीमेंट आएगा और लेबर चार्ज भी कितना होगा, वो भी एक वीडियो बन जाएगा। उसके बाद रहेगा फिनिशिंग आइटम। फिनिशिंग आइटम में देखिए प्लास्टर आएगा। प्लास्टर के साथ उसका प्लास्टर के लिए कितना सीमेंट, कितना बालू, कितना मैन पावर लगेगा वो रहेगा। और आपका फिनिशिंग आइटम में पेंटिंग, पुट्टी लेके टाइल्स तक टोटल कैसे क्या बनाना है, कैसा कैसा आपका स्टेप बाय स्टेप करना है, कौन सा स्टाइल किधर लगेगा, वो भी कितना कॉस्ट आएगा, कितना मैन पावर लगेगा, कितना दिन लगेगा, ये सारे चीज़ मैंने एक वीडियो में बताएंगे आप लोगों को। तो देखिए, ये वीडियो को मैंने 3 स्टेप में डिवाइड कर देंगे तो आसानी से आप समझ सकते हो कि आपका इस स्टेप जाने के बाद आपका कितना खर्च होगा। तो आसानी से आप लेबर के साथ या मिस्त्री के साथ और किसी का कॉन्ट्रैक्ट में दे रहे हैं घर, तो उसके साथ आपका जो रेट का प्रॉब्लम है वो आप सही से जज कर सकते हैं, ठीक है। और कितना एक आइडिया भी मिल जाएगा आपका वो बिल्डिंग बनाने में आपका कितना सैंड लगेगा, कितना सीमेंट लगेगा, कितना एग्रीगेट लगेगा, कितना रेनफोर्समेंट लगेगा, कितना मैन पावर लगेगा, कितना टाइल्स लगेगा, कितना आपका पेंटिंग लगेगा, ये सारे चीज़ आपका क्लियर हो जाएगा। तो चलिए सीरीज को एक एक करके देखते रहिए। चलिए, थैंक यू।